আলহামদুলিল্লাহ نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فقد قال الله عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون تمام تر تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہمیں ایمان و اسلام جیسی عظیم نعمت عنایت فرمائی اور اشرف الکتب قرآن کو نازل فرمایا, اشرف الانبیاء خاتم النبیین والرسل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا. اللہ کو درود و سلام ہو, نبی آخر الزمان میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہوں نے اپنی امانت کا پورا حق ادا کیا. محترم سامعین, آج کا ہمارا موضوع وسیلہ اور توسل کی حقیقت. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہا کرو, وابتغوا الیہ الوسیلہ اور اس کا قرب تلاش کرو, وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون اور اس کی راہ میں جہاد کرتے رہو تاکہ تمہارا بھلا ہو. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں تین چیزوں کا حکم دیا ہے. پہلا حکم ہے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالی سے کسی بھی حالت میں رہیں, کسی بھی جگہ رہیں, ڈرتے رہیں, اللہ کا تقویٰ جو ہے ہمارا لباس ہو, کیونکہ سب سے بہترین جو لباس اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ہے وہ ہے لباس التقویٰ. دوسری چیز کا حکم جو اللہ سبحانہ وتعالی نے دیا وہ ہے کہ اللہ کا قرب حاصل کرو, اللہ کا قرب یا حاصل کرو یا اللہ کو قریب, اللہ سے قریب کرنے والی وسائل کو اختیار کرو, اس کا حکم اللہ سبحانہ وتعالی نے دیا جو کہ آج ہمارا موضوع ہے. تیسرا حکم جو اللہ سبحانہ وتعالی نے دیا وہ یہ ہے, وجاہدوا فی سبیلہ, کہ تمہیں اپنے مالوں کے ذریعے, صلاحیتوں کے ذریعے, جانوں کے ذریعے, ہر چیز کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالی کی راہ میں جہاد کرنا ہے, جد و جہد کرنا ہے. اب اللہ سبحانہ وتعالی کے اس حکم کی پابندی ہم کرتے ہیں تو ہمیں ملنے والا ثمرہ کیا ہے, ہمیں ملنے والی خوشخبری کیا ہے, اس کا بھی ذکر اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں کیا ہے. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں لعلکم تفلحون, اس سے تمہارا ہی بھلا ہوگا, دنیاوی خیر خواہی بھی تمہارے حصے میں آئے گی اور اخروی نجات بھی تمہارے نصیب ہوگی. تو محترم سامعین, آج کا جو موضوع وسیلہ اور توسل ہے, اس کے شرعی حکم کو لے کر زمانے سے مسلمانوں کے درمیان اختلاف چلا آ رہا ہے.
बाज इसको जायज समझते हैं, बाज इसको नाजायज समझते हैं, बाज इस मामले में गुलू करते हैं और बाज इस मामले में सुस्ती बरतते हैं। आम मुसलमान जिनको दीन की बारीकियों का या अकायद की बारीकियों का इल्म नहीं है, उनको अगर हम देखते हैं तो उनके जबान पर ऐसे कई अल्फाज हमें मिलते हैं जो वसीले और तवस्सुल के बाब में बहुत जमाने बाद घड़े गए। मिसाल के तौर पर अल्लाहुम्मा बिहक्क नबी का औ बिजाह नबी का औ बिकद्री ही इंदका आफिनी वाफू अन्नी, और इसी तरीके से मस्जिद हराम की वसीले मस्जिद हराम को भी वसीले के तौर पर बिहक्की मस्जिद कल हराम, इस किस्म का वसीला भी जो है लोग कहते रहते हैं। कहना ही नहीं, कहने की हद तक ही बात महदूद नहीं, बल्कि कई उसमें ऐसे हैं जो दावा करते हैं कि ये शरई वसीला है, यही सही तरीका है, ये दावा भी करते हैं। तो आज हम हमारे इस मौजू के ज़रिए जानने की कोशिश करेंगे कि शरीयत इस्लामी में मशरू यानी जायज़ वसीला क्या है और ममनू यानी नाजायज़ वसीला क्या है। तो मोहतरम सामईन, सबसे पहले हम वसीले के माने को जानने की कोशिश करेंगे कि वसीला क्या है और तवस्सुल क्या है। वसीला एक अरबी लफ्ज़ है जिसकी असल वाव सीन लाम से है, वसल, जिसके माने हैं तलब और रगबत के, तलब और रगबत के माने होते हैं। तवस्सुल तलब का आदमी में पाया जाना या उस वसीले को इख्तियार करने को तवस्सुल कहते हैं। चुनांचे अल्लाह सुबहाना ताला से कुर्बत हासिल करने के लिए एक आदमी ने एक अच्छा काम किया तो कहा जाएगा वस्सल इल्लाही तौसीला, कि उसने ऐसा काम इख्तियार किया जो उसको अल्लाह सुबहाना ताला से करीब कर दिया। अब अल्लाह सुबहाना ताला कुरान में जिसका हुक्म हमें दे रहे हैं वबतगु इलैहिल वसीला, ऐ ईमान वालों तुम अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का वसीला इख्तियार करो या वसाइल को इख्तियार करो। ये जो हुक्म है, मुफस्सरीन ने इसके शरह में जो बात बयान की है वो है कि आदमी अपने नेक आमाल के जरिए, अच्छे अमल के जरिए अल्लाह सुबहाना ताला का कुर्ब हासिल करे। चुनांचे अल्लाह सुबहाना ताला हदीस कुदसी में इरशाद फरमाते हैं मा तकर्रब इलैया अब्दी बिशैइन अहब्बु इलैया मिम्मा इफ्तरस्तुहु अलैह, मेरा बंदा मेरा कुर्ब हासिल करने के लिए जो काम करता है, अच्छे काम करता है, उन सारे अच्छे कामों में मुझे सबसे ज्यादा पसंदीदा जो काम है वो है जिसको मैंने मेरे बंदे पर फर्ज किया है, यानी फराइज की अदायगी जो है ये अल्लाह सुबहाना ताला को सबसे ज्यादा महबूब है। इसके बाद अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते हैं बंदा मेरी रजा की खातिर, मेरे कुर्ब हासिल करने की खातिर नवाफिल का भी अहतमाम करता है। जब वो नवाफिल का एहतिमाम करते करते इस हद को पहुंच जाता है कि मैं भी उसको चाहने लग जाता हूं, और जब मैं उसको चाहने लग जाता हूं तो उसका आंख बन जाता हूं जिससे वो देखता है, उसका हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है। तो मोहतरम सामईन, ये अल्लाह सुबहाना ताला का कलाम है जिसमें अल्लाह सुबहाना ताला हम सब को तरगीब दिला रहे हैं कि हम अपने नेक आमाल के जरिए अल्लाह सुबहाना ताला का कुर्ब हासिल करने की हत्तल मकदूर कोशिश करें। अब नेक आमाल जिसका जिक्र हमने किया, ये नेक आमाल कबूल होने के दो शराइत हैं। वसीला अल्लाह सुबहाना ताला ने नेक आमाल को फरमाया है, चुनांचे अल्लाह सुबहाना ताला इरशाद फरमाते हैं फमन कान यरजु लिका रब्बिही फल्यअमल अमलन सालिहा वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा, तुम में का कोई भी अगर ये चाहता है कि उसकी मुलाकात अल्लाह सुबहाना ताला से हो जाए, वह अल्लाह सुबहाना ताला से मिले, तो अल्लाह सुबहाना हो ताला वहां शर्त बता रहे हैं फल्यअमल अमलन सालिहा,
तो उसको चाहिए कि वो नेक अमल करे, नेक अमल के साथ वला युश्रिक बिइबादति रब्बिही अहदा, अपने रब के जो बंदे हैं या अपने रब की इबादत में किसी और को वो शरीक ना ठहराए। यानी आदमी की नजात इसी सूरत में है कि वो नेक आमाल भी करे और साथ में शिर्क जैसे अजीम जुल्म और गुनाह से परहेज भी करे। तो मोहतरम सामईन, उलमा ने इस आयत की रोशनी में जो बातें बताई हैं वो एक उसमें से एक कि आदमी कोई भी काम करे उसकी नियत कर लेना बेहद जरूरी है, उसकी नियत कर लेना बेहद जरूरी है, ये बिल्कुल तवज्जो के काबिल चीज है। क्योंकि कई अच्छे काम हम कर लेते हैं लेकिन नियत नहीं होती, जिसकी वजह से सवाब से हाथ धो बैठते हैं। चुनांचे कोई भी नेक काम करे, बीवी को हम लुकमा खिला रहे हैं नेक काम है, अल्लाह के रसूल का हुक्म है, वालिदैन की खिदमत कर रहे हैं नेक काम है, अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म है, बच्चों के साथ हम अच्छा मामला कर रहे हैं ये भी अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म है, और इसी तरीके से किसी से भी कोई भी अच्छी बात करते हैं तो ये भी अल्लाह सुबहाना तआला का हुक्म है। वकूलू लिन्नासी हुस्ना, अगर हम नियत कर रहे हैं बात अच्छी कर रहे हैं, नियत भी कर ले रहे हैं कि हम ये किस लिए कर रहे हैं, अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हैं, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ने हमें इसका हुक्म दिया है, अल्लाह ने हमें इसका हुक्म दिया है, नियत करने से हमारी दुनिया बदल जाती है, नियत कर लेने से दुनिया बदल जाती है। चुनांचे नियत बेहद जरूरी है, कोई भी काम हम करें उस काम से, उस नेक काम से, अच्छे काम से अल्लाह की रजा मतलूब हो, अल्लाह की रजा ही हमारा मकसूर और मतलब हो। दूसरी जो चीज है अमल के कबूलियत में, दूसरी जो शर्त है वो ये कि जो भी काम अल्लाह के कुर्ब के लिए हम करते हैं, अल्लाह की रजा की खातिर हम करते हैं, वो या तो कुरान और हदीस से मुआफिकत रखता हो, या वो काम सहाबा से साबित हो। यानी बात यही हुई कि कुरान और हदीस से जो चीज साबित है, क्योंकि सहाबा वो चीज हरगिज नहीं करेंगे जो कुरान हदीस में साबित नहीं है, चुनांचे जो भी काम हम करें वो कुरान और हदीस से साबित होना जरूरी है, शरीयत में उसकी इजाजत होनी जरूरी है, अगर नहीं तो काम हम अच्छा ही कर रहे हो वो हरगिज कबूल नहीं होगा। मिसाल के तौर पर आपका अगर समझना है कि सुबह की जो फर्ज नमाज है वो दो रकात है, फर्ज नमाज अल्लाह के लिए, नमाज अल्लाह के लिए पढ़ी जाती है, और नमाज भी खुद अपनी जगह एक बहुत अच्छा फ़ेल है जिस पर अल्लाह सुबहाना हो तआला ने कुरान में कई जगह हमें उभारा है। चुनांचे वो लोग जो जहन्नम रसीद होते हैं, जिसमें मुसलमान भी हैं और काफिर भी हैं, उनसे पूछा जाएगा मा सलककुम फी सकर, तुम्हें किस चीज ने जहन्नम रसीद किया, तो ये सवाल सिर्फ मुसलमानों से नहीं होगा। उलमा ने कहा यह सवाल सिर्फ मुसलमानों से नहीं होगा बल्कि काफिर से भी होगा, मुलहिद से भी होगा और मुवहिद से भी होगा। सवाल यह होगा कि किस चीज ने तुम्हें जहन्नम रसीद किया, तो जवाब में वो कहेंगे लम नकु मिनल मुसल्लीन, लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज पढ़ने वाले नहीं थे। बात समझ में आ रही? नहीं, नमाज की यह अहमियत है, और सबसे पहला हिसाब कल अल्लाह सुबहाना तआला किसके ताल्लुक से लेंगे, नमाज के। तो नहीं, नमाज बड़ी अहमियत की हामिल इबादत है, ऐसी इबादत फज्र की दो रकात फर्ज है, साबित है। अगर कोई ये कह रहा है कि मैं अल्लाह की रजा के लिए नमाज पढ़ रहा हूं, फज्र की नमाज पढ़ रहा हूं, चार पढ़ूंगा, हरगिज उसकी इबादत कबूल नहीं होगी, क्योंकि ये इबादत कुरान से भी साबित नहीं है, और ये रकात की तादाद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में भी साबित नहीं है। चुनांचे ये दो चीज़ों को जो हमें मलहूज रखना ज़रूरी है। मोहतरम सामईन, वसीला ये सिगा वाहिद है, इसको हम कह सकते हैं वो चीज़ जो हमें हमारे मकसद से करीब करती है, वो चीज़ जो हमें हमारे मकसद से करीब करती है। इसकी जमा है वसाइल, इसकी जमा क्या है वसाइल। अगर आप वसीले को उसके अकसाम को लेंगे, वसीले की दो किस्में हैं, वसीला कौनिया, वसीला शरईया।
वसीला कौनिया जो है ये आप देखें, ये कौनी वसीला है, आप कह सकते हैं इसको ए फित्री वसीला है, जो बिला तफरीक मुसलमान के लिए भी है, बिला तफरीक मुशरिक के लिए भी है, बिला तफरीक मुलहिद के लिए भी है। मिसाल के तौर पर आदमी ठंडी या गर्मी से या दीगर चीज़ों से अपने जिस्म को बचाने के लिए लिबास इख्तियार करता है, चुनांचे उन चीज़ों से बचाने वाला वसीला क्या बना, लिबास बना। इसी तरीके से आदमी एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए सवारी इख्तियार करता है, तो ये उसको इस जगह से उस जगह पहुंचाने वाली चीज हुई, वसीला हुई, जो एक मुसलमान भी करता है, जो एक मुशरिक भी करता है, ये वसीला कौनिया है। अब वसीला कौनिया से ही जुड़ी हुई अगर बात अगर हम लें, उसमें एक बेहतरीन बात नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, जिसमें आपने कहा कि अगर तुम अपने रिस्क में कुशादगी चाहते हो और अपनी उम्र में ज्यादगी तुम चाहते हो, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहब्ब अन यबसुत लहु फी रिज़्क़ी व अन युनशा लहु फी इथ्रिही फलयसिल रहमा, तुम में से जो चाहता है कि उसके माल में उसअत हो, उसकी कमाई में उसअत हो और उसकी उम्र ज्यादा हो, वसीला बता रहे हैं क्या करे वो, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि वो रिश्तेदारों के साथ अच्छा मामला करे, वो रिश्तेदारों के साथ अच्छा मामला करे। तो चुनांचे अगर आप इस दुनिया में देखते हैं, एक दूसरे से दो मामला होता है, ये मामला आम तौर पर दुनियावी होता है, कौनी होता है, लेकिन जब शरीयत इसके हुदूद तय करता है तो वो मामला भी इबादत बन जाता है। उस मामले के जरिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आखिरत बनती है और संवरती है और दुनिया भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बनती है। तो मोहतरम सामईन, कौनी जो वसीला है ये सब के लिए है, लेकिन शरई जो वसीला है ये सिर्फ किसके लिए है, शरई जो वसीला है ये सिर्फ किसके लिए है, ये सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के लिए है, ये सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के लिए है, जिसको एक मुसलमान अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए, अल्लाह की रिजा हासिल करने के लिए जिसको एक मुसलमान अपनाता है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ढेर सारी अहादीस हमें इस मामले में मिलती हैं। और शरई वसीले की जब बात आती है, एक दूसरा वसीला भी यहाँ हमें नजर आता है नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस में, और वो है जन्नत का आला मकाम, जन्नत का आला मकाम, इसको भी वसीला कहा जाता है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सल्लल्लाहु लियल वसीला फइन्नहु लम यसअलहा ली अब्दुन फिद दुनिया इल्ला कुंतु लहु शहीदन औ शफीअन यौमल कियामा, तुम मेरे लिए अल्लाह से वसीला तलब करो, तुम मेरे लिए अल्लाह से वसीला तलब करो, दुनिया में कोई भी बंदा मेरे लिए वसीले को अगर तलब करता है तो कल कयामत के दिन मैं उसके हक में गवाह बनकर, उसके हक में सिफारिशी बनकर आऊंगा। सुभान अल्लाह। तो अभी अजान दो बार हुई है, इन दोनों बार अजान के बाद हमने दुआ की है, अल्लाहुम्मा रब्ब हादिहिद दावति तामति वस्सलातिल काइमति आति मुहम्मद निल वसीला, हमने दुआ की है, यानी दिन में आप तकरीबन कम से कम 5 बार जो है अल्लाह सुबहाना होताला के, अल्लाह सुबहाना होताला के रसूल की शहादत और सिफारिश के हकदार बन रहे हैं अजान के बाद इस दुआ के जरिए, अजान के बाद इस दुआ के जरिए। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दूसरे हदीस में फरमाते हैं, इदा सल्लैतुम अलैया फसअलुल्लाह लियल वसीला क़ीला या रसूलुल्लाह वमल वसीला क़ाला अअला दरजतिल जन्ना ला यनालुहा इल्ला रजुलुन वाहिद अर्जू अन अकूना अना हुआ, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम मुझ पर दरूद भेजो, जब तुम मुझ पर दरूद भेजो तो ये ना भूलो कि अल्लाह से मेरे लिए वसीला तलब करो, अल्लाह से मेरे लिए
वसीला तलब करो। सहाबा ने कहा, या रसूल अल्लाह वसीला क्या है? उस वक्त नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आला दर्जतिल जन्ना, ये जन्नत का सबसे आला मकाम है, इस मकाम को सिर्फ एक शख्स पा सकता है, और इस मकाम को सिर्फ एक शख्स पहुंच सकता है, एक शख्स पा सकता है, और मुझे पूरी उम्मीद है कि वो शख्स मैं ही रहूंगा। सुभान अल्लाह। तो मोहतरम सामईन, ये नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ा हुआ शरई वसीला है, जिसकी मांगने की तलकीन खुद नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दी है। अब हम शरई और कौनी वसीले का मिलाप भी देखेंगे। जुमे के नमाज के ताल्लुक से हुक्म देते हुए अल्लाह सुबहाना तआला ने फरमाया कि जुमे की नमाज के लिए जब तुम्हें आवाज दी जाए, तुम लपको, तुम क्या करो, जल्दी करो नमाज की तरफ। उसके बाद कई चीजों का जिक्र होने के बाद अल्लाह फरमाते हैं, फइजा कुजियतिस सला फंतशिरु फिल अर्द वबतगु मिन फज़लिल्लाह। गौर करें, नमाज के ताल्लुक से नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्सलातु तजलिबुर रिस्क, के नमाज रिस्क को खींच लाती है। रिस्क को क्या है? खींच लाती है, यानी करीब करती है, यानी ये एक जो है शरई वसीला है, जिसको अपना कर हम अपने रिज़्क के जो रास्ते हैं वो करीब कर लेते हैं। चुनांचे बंदा जब मस्जिद में आता है, किस गर्ज से आता है, किस मकसद से आता है? मकसद सिर्फ ये होता है कि अल्लाह का जिक्र किया जाए, अल्लाह का जिक्र, यानी जिक्रुल्लाह के लिए मस्जिद में आता है, नमाज अदा करता है। उसके बाद अल्लाह फरमाते हैं, जिक्रुल्लाह खत्म हुआ, नमाज खत्म हुई, फैदा खुदियतिस सला फंतशिरु फिल अर्ज, अब तुम्हें बाहर निकलना है। ये शरई वसीले को तुमने अपना लिया, मैं तुमसे राजी हो गया, तुम्हारे रिज़्क के जो रास्ते हैं मैंने आसान कर दिए, लेकिन उस रिज़्क को हासिल करने के लिए, उस फजलुल्लाह को तलाश करने के लिए तुम्हें मस्जिद से बाहर जाना होगा। फन तशरु फिल अर्ज, जमीन में फैलना होगा, जद्दोजहद करनी होगी, वबतगु मिन फजलिल्लाह, और अल्लाह के फजल को तुम्हें तलाश करना होगा। बात समझ में आ गई। अब अल्लाह सुबहानहु तआला शरई रहनुमाई भी हमें कर रहे हैं, और साथ में दुनियावी जो रहनुमाई है वो भी अल्लाह सुबहाना ताला हमें कर रहे हैं। अब अगर हम लेते हैं, अल्लाह सुबहाना ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं, वअहल्लल्लाहुल बैअ वहर्रमर रिबा, मैंने रिज़्क का एक वसीला अपनाया कि नमाज पढ़ ली, अल्लाह से दुआ मैंने कर लिया, मैं मस्जिद से बाहर गया, अब मुझे क्या करना है? अल्लाह यहां रहनुमाई फरमाते हैं कि तुम्हें अल्लाह के फजल को तलाश करना है। फिर अल्लाह का फजल मैं कैसे तलाश करूं? अल्लाह सुबहानहु तआला उसके भी उसूल बताते हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह ने तिजारत को हलाल फरमाया है और सूद को हराम ठहराया है। यानी तुम्हें रिज्क कमाना है तो तुम्हें हलाल तरीकों को अपनाना होगा, जिसको अल्लाह ने हलाल ठहराया, हराम तरीके से तुम्हें परहेज करना होगा, क्योंकि यही वसाइल हैं जो हमें जन्नती भी बनाते हैं, यही वसाइल हैं जिनके गलत इस्तेमाल से हम जहन्नमी भी ठहर सकते हैं। अल्लाह सुबहानहु तआला हम सब की जो है जहन्नम से हिफाजत फरमाए। तो मोहतरम सामईन, ए दुनियावी वसाइल में कुछ चीज़ों का जिक्र मैं करके उसके बाद शरई वसीले की तरफ मैं आता हूँ। दुनियावी मसाइल में ढेर सारी चीज़ों का आदमी अपनाता है, जिसमें जादूगरों के पास जाता है, ये भी एक वसीला अपना रहा है, नजूमियों के पास